तो गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। भाई और सारे बढ़िया होंगे। तो भाई आज की राइड होगी भाई अपनी मीटअप ब्लॉक के ऊपर। आज का प्लान है भाई अपने को, आज जाएंगे भाई अपन लोग महोबा। और महोबा पे रखा है मीट। अभी जाना है भाई गाड़ी में फ्यूल कम है तो भाई अभी पहले डलाएंगे फ्यूल। हाँ भैया डाल दो यार। चलो तो भाई 100 को फुल कर दो भैया जितने हो जाए। अलाउ है कि नहीं? मोटरसाइकिल तो अलाउ होगी। बिल्कुल अलाउ है, जब बनाई है कंपनी ने तो। तो फाइनली भाई रात से निकल गए भाई अपन लोग महोबा के लिए। तो धमना से भाई और एक दो लड़के होंगे जो भी होंगे। तो भाई लेट्स गो, चलते हैं भाई। चले तो भाई जल्दी से चलते हैं भाई। पहुंचते हैं चरखारी, फिर चरखारी से महोबा। तो भाई अभी तक तुम्हारे भाई आए नहीं भाई, किधर रह गए, कहाँ पे हैं? अभी तक आए नहीं है। तमना से और ये देखो भाई कहाँ की नदी है भाई। वो महोबा पे ही मिलेंगे। ओ भाई बारिश की बूंदें। देखो भाई बोरी ना गिर जाए कहीं उसकी। भाई उधर महोबा आप लोगों ने बुलाया और हम ना आए, ऐसा हो सकता है क्या? अरे भाई 458
भाई रोड के नीचे गाड़ी उतार दी, जिसकी वजह से उसकी बाइक में भाई माटी माटी लग गई। माटी की वजह से भाई वो रह गया उधर पीछे ही। चिरखारी में भाई मिलेंगे अपने को। भाई चरखारी का रिएक्शन देखो भाई। ये देखो भाई चरखारी का फेमस तालाब एक वाला, एक उधर भी है भाई। आ जाओ बुरे होगा। टाइम पे हम जाना चाहिए था अपने को, थोड़ा सा डिले हो गया है, 5:35 हो गए। भाई महोबा घूम रहे हैं फिलहाल, तो मैंने 360 चालू भी नहीं कर पाया। सब हो गया है तो अरे भाई यहाँ पे फोटो शूट हो रहा है। और भाई हाँ नहीं वीडियो बना रहे हैं भाई। चलो भाई तो अपना मीटअप हो गया भाई। इतने सारे बंदे चालू है। हाँ चलें तो योगी भाई। अरे अभी नहीं जाना यार, रुको क्यों यार, अभी क्या करें यार, लेट हो जाएंगे यार, बहुत दूर जाना है यार। आ रहा है क्या कोई? हमें भी अपने ब्लॉग में दिखाया ना 6 आ रहा है।
तुमने बना लिया? क्या नाम है तुम्हारा? अच्छा विलन, अच्छा विलन तुम ही हो हैं? ओ भाई लो पहचाना? नहीं यार, मैसेज करता था आपको। किस नाम से? बहुत बहुत बेसब्री से वेट कर रहे किस नाम से करा था यार? अमन नाम से। देखा नहीं यार भाई यार। बहुत आपका वेट कर रहे हम खुद 4:30 बजे से वेट कर रहे अरे यार एक तो क्या हुआ ना, एक्चुअली रात में बारिश हो रही, हाँ तो हम वहीं से लेट निकले यार। स्टोरी डालेगी मतलब हाँ लेट हो जाएंगे। पौने 5 की समथिंग वहीं से निकले, तो फिर लेट हो गया यार। जब बारिश से राउंड मार के आ रहे अभी। ओ भाई अपना मीटअप हो गया है भाई, छोटा बहुत, क्योंकि आधे से ज़्यादा बंदे भाई निकल गए थे। हम लोग काफ़ी लेट हो गए थे इधर भाई, रात में बारिश हो रही थी, तो जिस वजह से भाई मैं और ये सब लेट हो गए थे। लेकिन जो भी है भाई, अपने महोबा और यहाँ के राइडर मिल गए, काफ़ी अच्छा लगा भाई मिल के। कहाँ रोके यार हैं? चले आ रहा है वो, चलो।